हे गाइस, वेलकम बैक ऑन माय चैनल। और दोस्तों, आज मैं आपके लिए फ़ोन लेकर आया हूं जो कि ओनर का 8X है। और जैसे कि ओनर ने अभी हाल ही में लॉन्च किया था, तो ये फ़ोन मेरे को अभी मैंने बुकिंग की थी, तो ये मेरे पास आज आया है। और चलो मैं आज इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह मैं आपको बताता हूँ। और चलो हम इस फ़ोन को अनबॉक्सिंग करते हैं। चलो हम फ़ोन के ओवरव्यू की बात करते हैं। जैसे कि अब मैं फ़ोन के बॉक्स को ओपन करता हूँ। ये दोस्तों एक फ़ोन, इसी के साथ एक फ़ोन है और आप देख सकते हैं ब्लू कलर का फ़ोन है ये। और थोड़ा पीछे शेडिंग भी दी हुई है इसके अंदर। चलो कोई नहीं, फ़ोन के बाद में बात करते हैं और कुछ देखते हैं फ़ोन में इसमें क्या हुआ है। जैसे हम फ़ोन को देखते हैं दोस्तों, तो इसमें मेरे को एक केस नज़र आ रहा है। और केस में अगर देखते हैं इसमें क्या क्या दिया हुआ है, आपको एक सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है इसी के साथ, और आपको एक सॉफ्ट केस और मिल जाता है इसी में। क्योंकि अब तो सभी जो कंपनियां एक फ़ोन को प्रोटेक्ट करने के लिए सॉफ्ट केस दे रही हैं, जिससे कि आपको मार्केट में से परचेज करने की ज़रूरी ना पड़े। और बात करें, इसमें एक क्विक गार्ड आपको मिल जाती है। क्या हुआ है, जैसे कि अब तो सभी को पता है फ़ोन की वारंटी 1 साल की आती है, और जो इसकी एसेसरीज़ की वारंटी है वो 6 महीने की आती है। वहीं दोस्तों इसमें एक एडेप्टर, जैसा आप देख ही रहे हैं, 5 वोल्ट 2 एम्पियर का चार्जर दिया हुआ है दोस्तों। ये तो सही चार्जर है इसके लिए। जैसे कि Realme C1 में वहाँ 4230 mAh की बैटरी के बाद भी चार्जर 5 वोल्ट 1 एम्पियर का दे रहे थे। वहीं इसमें इस चार्जर में उन्होंने ये चीज़ें नहीं दी हुई हैं। ये 2 वोल्ट का दिया हुआ है, यानी 10 वोल्ट का आपका बैठता है। या आपको एक OTG केबल मिल जाती है इसी के साथ। बाकी और कुछ नहीं है दोस्तों फ़ोन में, आप देख ही सकते हैं। ईयरफोन्स इसमें नहीं दिए हुए हैं। चलो कोई नहीं, अब हम फ़ोन के ओवरव्यू की बात करते हैं। तो दोस्तों, जैसा आप देख ही रहे हैं, इसकी 6.5 इंच इसकी डिस्प्ले है इसमें फ़ोन में। मैं फ़ोन को ऑन कर चुका हूँ और मैं इसके पहले इसकी डिस्प्ले के फिजिकल ओवरव्यू की बात करता हूँ। ये आप डिस्प्ले देख ही रहे हैं दोस्तों, इसकी 6.5 इंच इसकी फुल HD डिस्प्ले है। और इसमें एक छोटी सी नॉच दी गई हुई है। यहाँ इसमें एक जो फ्रंट कैमरा है दोस्तों, वो 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। प्लस इसी के साथ यहाँ माइक स्पीकर दिया हुआ है, और यहाँ इसका आपको सेंसर दिया हुआ है। और चलो अब इसके साइड की बात की जाए दोस्तों, इसमें तो साइड में दोस्तों आपको एक वॉल्यूम का अप एंड डाउन बटन मिल जाता है। साथ ही में इसमें एक पावर बटन भी दिया हुआ है। क्रोम इसकी काफ़ी अच्छी है, और एप्पल की तरह एकदम क्रोम आजकल सभी इसमें ऐसी दी हुई है। बिल्कुल सेम मेरे को 7 प्लस की तरह इसमें क्रोम नज़र आ रही है। आप अगर पीछे से बात करें तो दोस्तों आप देख ही सकते हैं क्या शेड दे रहा है ये पीछे से। और ये इसके ड्यूअल कैमरे के साथ इसमें आता है। इसमें आपको 12+2 MP का कैमरा दिया हुआ है। ये प्राइमरी कैमरा, ये फोकस के लिए दिया हुआ है। LED फ्लैश मिल जाती है आपको। और इसमें AI कैमरे के साथ, जो इसमें अभी नया कैमरा दिया हुआ है वो AI कैमरा है। ये आपको फिंगरप्रिंट सेंसर इसमें मिल जाता है। तो आप देख ही सकते हैं दोस्तों कितनी शेड में दिया हुआ है ये। चलो अगर अब इसके बैक की नीचे की बात करते हैं, बॉटम की। बॉटम में आपको एक स्पीकर मिल जाते हैं यहाँ राइट हैंड साइड में। वहीं बीच में इसके चार्जिंग के लिए पोर्ट दिया हुआ है। यहाँ इसमें 3.5 mm का जैक है, और यहाँ इसमें एक छोटा सा माइक दिया हुआ है दोस्तों। तो ऊपर की तरह बात की जाए, ऊपर कुछ नहीं है, बस ऊपर नॉर्मल है दोस्तों। लेफ्ट की बात की जाए, यहाँ इसमें एक सिम ट्रे दी हुई है। चलो इसकी एक सिम ट्रे खोल के देखते हैं, इसमें मल्टी सिम ट्रे है नहीं है। हाँ दोस्तों, इसमें मल्टी सिम ट्रे दी हुई है, जिसमें कि आप इसमें 2 सिम लगा सकते हैं इसमें। और जो इसमें माइक्रो SD कार्ड लग सकता है। इसमें 512 GB तक का आप इसमें कार्ड इसमें लगा सकते हैं। चलो मैं इसमें इजेक्ट कर देता हूँ इसे वापस। और अब चलो बात करते हैं फ़ोन के ओवरव्यू की। इसकी कैमरा कैसा है और इसका प्रोसेसर कितना फास्ट है। जैसे कि कंपनी दावा कर रही थी काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, चिपसेट प्रोसेसर जो यूज़ हुआ है। चलो अब देखते हैं इसके। और जैसे कि मैं फ़ोन ऑन कर चुका हूँ दोस्तों, अब आप देख ही सकते हैं कि ये फ़ोन ऑन हो चुका है। और डिस्प्ले मेरे को काफ़ी अच्छी लग रही है। और जैसे कि आप देख ही रहे हैं, इसका सेंसर जो काम करता ही काम वर्क कर रहा है। चलो अब इसके कैमरे की बात की जाए, इसमें कैमरा कितना अच्छा यूज़ हुआ है। तो चलो मैं कैमरे पर थोड़ा फोकस करता हूँ इसका। फर्स्ट थिंग, इसमें कैमरा ही लोग आजकल ज़्यादातर कैमरे का ही वो चल रहा है, कैमरे पे ज़्यादा फोकस रहता है आजकल। तो ये नॉर्मल फ़ोटो इसकी मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो आप दोस्तों देख ही सकते हैं
ये इसकी एक फ़ोटो मैंने क्लिक की है अपने लेंस की। अब मैं इसका एक बोके मोड और देखता हूँ इसमें बोके मोड कैसा है। दोस्तों ही इसमें एक बोके मोड से मैंने फ़ोटो जो क्लिक की हुई है आप देख ही सकते हैं। इतना ब्लर मतलब थोड़ा ब्लरनेस मैंने कम की थी इस फ़ोन में, तो आप देख ही लीजिए दोस्तों। इसमें इसका फ़ोटो है तो कैमरे में थोड़ा अच्छा है, और इसमें काफ़ी अच्छे और भी फीचर्स दिए हुए हैं, जैसे नाइट में आप फ़ोटो क्लिक करने हो नाइट के लिए, एपरेचर जिसमें आपके पिक्सल ज़्यादा ना फटे वो भी इसमें दिया हुआ है, और वीडियो ऑप्शन आपको यहाँ से मिल जाता है। और मोर में अगर मोर में देखते हैं तो आप इसमें प्रो फोटोज़ भी क्लिक कर सकते हैं, स्लो मोशन फ़ोटो भी क्लिक कर सकते हैं, पैनोरामा फ़ोटो है, AR लेंस है, लाइट पेंटिंग है। इसकी फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो ये दोस्तों ये जो इसका कैमरा था 12+2 MP का कैमरा था इसका, तो थोड़ा तो आपको पता ही है थोड़ी क्लियरिटी तो आएगी, और कैमरा काफ़ी अच्छा नज़र आ रहा है मेरे को। अब मैं चलो इसके फ्रंट कैमरे की बात करूं तो फ्रंट में भी दोस्तों इसमें पोर्ट्रेट मोड फ्रंट में भी आपको दोस्तों इसमें पोर्ट्रेट मोड मिल जाता है। तो आप जैसे देख ही सकते हैं इसमें एक पोर्ट्रेट मोड से फ़ोटो क्लिक कर रहा है। तो ये दोस्तों एक फ़ोटो थी इसी से, आप देख ही सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो साइड की हैं इसमें मेन फोकस मेरे फेस पे रखा है, और बाकी चीज़ें ब्लर कर दिया। एक विदाउट पोर्ट्रेट खींचते हैं क्योंकि कुछ लोगों को आजकल जैसे सिंपलिसिटी पसंद है, तो सिंपलिसिटी के लिए एक मैं एक आपको दिखा देते हैं इसमें कैसा फ़ोटो क्लिक करता है ये। तो दोस्तों ये था इसका नॉर्मल फ़ोटो, आप देख ही लीजिए कितना क्लियर फ़ोटो दे रहा है। इतनी लो लाइटिंग में भी रूम में मेरा काफ़ी अच्छा फ़ोटो दे रहा है ये कैमरा। चलो बेशक आप कैमरे के लिए आप बिल्कुल 15,000 रुपये नहीं खर्च करेंगे। अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर की दोस्तों, कि इसमें और क्या क्या चीज़ें आपको मिली हुई हैं। पहली मैं चीज़ें अबाउट फ़ोन में जाता हूँ, तो जैसा आप देखते हैं तो दोस्तों यहाँ ओनर का 8X आपको डिवाइस नेम ओनर 8X है, EMI वर्जन 8.2 है, और एंड्रॉयड इसमें अभी जो लेटेस्ट में है अभी एंड्रॉयड ओरियो ही है इसके अंदर, पर अभी 9.1 एंड्रॉयड जो आएगा वो भी लेटेस्ट जैसे आएगा इसमें आपको अपग्रेड मिल जाएगा। रैम इसकी दोस्तों 4GB का है, और जो CPU इसमें है वो सिलिकॉन Kirin 710 का प्रोसेसर इसमें दिया है। 980 प्रोसेसर जो अभी हुआई जो क्लेम कर रही है कि वो वर्ल्ड फास्टेस्ट प्रोसेसर है, तो 980 नहीं है इसमें, और इसमें आपका 710 का 12nm का कोर्टेक्स प्रोसेसर दिया हुआ है। चलो बात करें फ़ोन स्टोरेज की, तो दोस्तों कुछ मैंने स्टोरेज यूज़ कर ली है इसमें। 64GB का वेरिएंट है जिसमें कि आपका अवेलेबल 56GB आपको यूज़ करने के लिए मिल जाती है, बाकी 8GB जो है वो इसका प्रोसेसर यूज़ कर लेता है। चलो और कुछ इसमें दिया हुआ नहीं है, एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैचअप आपका। बाकी अब बात की जाए इसकी प्रोसेसर की, वो तो दोस्तों मैं इसे यूज़ करूँगा, उसके बाद ही आप मेरे को पता लगेगा कि कितना ये फास्ट है। और अब देखते हैं इसकी सिक्योरिटी पर्पज़ के हिसाब से कि इसमें क्या क्या ख़ास चीज़ें हैं। तो फर्स्ट चीज़ है इसमें फिंगरप्रिंट आईडी। चलो फिंगरप्रिंट मैनेजमेंट में जाता हूँ। एक इसमें ये फिंगरप्रिंट ऐड हो चुकी है दोस्तों इसमें। चलो इसमें एक और ऑप्शन था फेस अनलॉक का, मैं अपना फेस भी अपना एक इसमें ऐड कर लेता हूँ। ये मैंने पिन डाल दिया है। फेस भी दोस्तों मैंने इसमें सक्सेसफुल अपना एनरोल कर चुका हूँ। चलो अब पहली चीज़ इसमें मैं इसके पहले इसका फेस टेस्ट ही करके देखता हूँ कि फेस कितना जल्दी ऑप्शन। ये दोस्तों आप देख ही सकते हैं मैंने क्लिक किया और मैं इसके फेस के सामने देख रहा हूँ और ये ओपन हो गया। ये ओपन हो गया, आप देख लीजिए यहाँ जो ये है आपका, जैसे मैं फ्रंट में देखता हूँ यहाँ ये जो लॉक है ये ओपन हो जाता। चलो अब ये भी काफ़ी फास्ट है। अब मैं इसकी फिंगरप्रिंट की बात करूँ तो दोस्तों ये मैंने टैप किया, ये ओपन हो गया। तो
फिंगरप्रिंट भी दोस्तों इसकी काफ़ी फास्ट है। ये देखिए मैंने अपनी उंगली टैप की और ये फिंगरप्रिंट ऑन हो गया। तो देखा जाए दोस्तों इसकी कैमरा भी काफ़ी अच्छा है। ये सिक्योरिटी पर्पज़ के हिसाब से आपको फेस लॉक भी मिल जाता है, साथ ही में आपको इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया हुआ है और फेस लॉक भी काफ़ी फास्ट है, फिंगरप्रिंट भी काफ़ी फास्ट है। प्रोसेसर भी दोस्तों इसका काफ़ी फास्ट ही दिया हुआ है इसमें। प्राइसिंग की अगर दोस्तों इसकी अगर प्राइसिंग की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। इस बजट फ़ोन में आपको 15,000 में आपको ये मिल जाता है। उसी के साथ दोस्तों इसमें ऑफ़र भी है। अगर आप इसे अमेज़ोन सेल्स में अगर आप इसे बुक कर लेते दोस्तों तो ये आपको 1500 के डिस्काउंट पे मिल जाता है। ये आपको 13,500 का पड़ता, तो आपको ये 13,500 में इतना अच्छा फ़ोन मिल जाता, तो ये काफ़ी अच्छी बात थी। पर अगर आप अभी भी इस फ़ोन को लेना चाहते हैं तो आप अमेज़ोन से इसे बुक कर सकते हैं। तो ये आपको ऑलमोस्ट हार्डली 2 दिन में आपको मिल जाएगा। ये फ़ोन है आपके सामने 6.5 इंचज़ के डिस्प्ले के साथ और आपको इतनी अच्छी बैटरी बैकअप के साथ ऐसा फ़ोन नहीं मिलेगा। चलो दोस्तों, अगर आपको ये फ़ोन कहाँ से परचेज़ करना हो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपको मेरी वीडियो देख के अगर आप फ़ोन इसको परचेज़ करते हैं तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो ये था इस फ़ोन के ओवरव्यू। अब मैं इसकी बात करूँगा प्रोसेसर की, कितना अच्छा चलता है और कितना अच्छा रन करेगा। तो उसके लिए मैं आपको एक और कैमरा स्पीड टेस्ट की वीडियो मैं अलग से बना दूंगा। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद। और कुछ जैसे चीज़ें थी इसमें पबजी मोबाइल वगैरह मैंने इसमें पहले से डाली हुई हैं, वो भी मैं आपको खेल के दिखा दूंगा। ये थी इसकी ऐप्स वगैरह। चलो दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।